ये वीडियो उनके लिए जिन्होंने घरों में परिंदे रखने का शौक़ पाला हुआ है और उनको बखूबी पता है कि ये परिंदे अक्सर सहन में उड़ते बैठते अपनी वो पोटियाँ करते रहते हैं। अब इस वीडियो में फीमेल ने एक बहुत अच्छा एक जुगाड़ बताया, उसने प्रैक्टिकल करके दिखाया कि किस तरह अपने आप तोते की किसी भी पेट्स की आप नेपी किस तरह उतार सकते हैं और नहीं बना सकते हैं।